अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज मेरे साथ मेरे कज़न हैं, इनका नाम इमरान अख्तर है, ये ह्यूस्टन में रहते हैं और इनके पास कुछ सवालात थे। इनकी कोई नई प्रोडक्ट आई है, उसके सिलसिले में अगर ये प्रोडक्ट को बताना चाहेंगे तो बता देंगे, नहीं बताना चाहेंगे तो हम अज्यूम करेंगे कि प्रोडक्ट एक्स है, स्पेस एक्स की तरह सीक्रेट सर्विस वालों की। तो और इमरान कैसे हैं? जी भाई, बिल्कुल ठीक। इमरान जो है ह्यूस्टन टेक्सास में, इमरान प्रोडक्ट का बताना चाहेंगे अपने कि क्या बनाया? अच्छा, एट हाई लेवल इट्स अ स्केड्यूलिंग एप्लीकेशन, क्या सो होता है? आई वांट टू बी एबल टू अलाउ यूजर्स टू बी एबल टू रिक्वेस्ट एन अपॉइंटमेंट फ्रॉम अ वेंडर एंड फॉर द वेंडर टू ऑटोमेटिकली इन द क्लाउड गेट दी रिक्वेस्ट. तो अगर आप फर्ज करें आप आपकी कोई आप सर्विस प्रोवाइडर हो और आपके पास कोई कंप्यूटराइज आप नोटबुक टाइम लिख रहे हो, स्केड्यूल आप लिख रहे हो, मतलब यू टेकिंग अपॉइंटमेंट्स ऑन अ नोटबुक. इंस्टेड ऑफ टेकिंग अपॉइंटमेंट्स ऑन अ नोटबुक, यू शुड जस्ट हैव ए क्लाउड एप्लीकेशन दैट्स समथिंग यू कैन लॉग इन टू, रिक्वेस्ट योर टाइम एंड यू कैन सी इट ऑन द अदर एंड एंड एक्सेप्ट इट. And you can preset your schedules when you're available, when you're not available. So the other person doesn't have to call you. They can book everything online, and then you can see it on your end. And then this way, it makes you more professional, and I think it makes it easier for the other person. There's also a lot of businesses that don't have this availability, and it's a first serve basis. For instance, like a car wash. A lot of people go to a car wash and they're like, I have to sit there and wait for then my turn. So it's much easier if you go and say, listen, this is the slot I want. Are you available? And for instance, car washes can do multiple, can wash multiple cars, so you can have multiple schedules available at the same time. So that's the gist. So the key for me is, my question is, do I create the application first as a beta and then present it to these businesses? Or do I do the reverse, go to the businesses and seek their interest? But it seems to me after I went to talk to one car wash and they basically said, we were thinking of doing this application, but we don't have the time and we don't have the money and we just don't have the knowledge right now. And I said, listen, I'm already putting this app together. Would you have interest if it's free for the first 6 months, and after that, it's a very nominal fee? They said, absolutely, it would be interesting. So, based on that information, my theory was to create a beta application, work with a few customers, and see if I can actually perfect, not perfect, obviously, but improve the application by using it, versus then just telling them about it, seeing if they're interested, getting the money, getting their commitment, and then creating an application. So I wanted to verify with some experts who have done application development and something similar if this is exactly how I should do it or if I should have a different process altogether. मेरा ये ख्याल है कि हर एप्लीकेशन और हर आदमी अलग होता है, तो एप्लीकेशन कुछ भी हो, हर एक का तरीक़ाकार भी अलग होता है। तुम्हारी अलग तरीक़ाकार है, मेरा अलग तरीक़ाकार है। मैं बहुत ओपननेस में बिलीव करता हूँ और तुम हो सकता है कि कॉशियस, मोर कॉशियस माइंड के साथ चलते हो। अगर वो कार वॉश रेडी है तो एक और कार वॉश वाले, मेरे दो कार वॉश वाले जानने वाले हैं, मैं उनके 6 और 7 लोकेशंस हैं, तुम उनसे बात कर लो। हम ही शुड बी बैक नेक्स्ट वीक इन ह्यूस्टन। तुम शायद जानते हो, हारून दोसानी नाम है। एंड From you, I think you expressed that we need them. तुम उनसे मिल लो। Okay. Next step. और उसके अलावा उन्हीं के दोस्त और हैं जो कार वॉश के बिजनेस में हैं। So the good news is this can work for hair salons. This can work for like an accountant who wants to meet people and he wants to be more professional. So he just has a scheduling application instead of
someone emailing him and saying, okay, can I meet you at 10? No, I'm not available at 10. Can you meet me at 12? That seems very unprofessional versus, hey, just log on to this app that I'm part of, you know, click find my name, and it will pull up my schedule, and then just fill out the schedule. And then there's also some add-on services of ways to make money, but the initial thing is actually just getting customers to use the application and be almost relying upon the application so that they never leave my application. Like, kind of like Facebook, right? You get on Facebook, it's kind of hard to leave. Sahi. To scheduling ki app to tumhe maloom hai ki bahut sari available hain. Of course. But I spoke with you before, I told you everybody makes hamburgers. Yeah, but how come all... tum nahi banao. But of course thoda sa to customization karni padegi ya thoda sa to main kuch uske andar hamburger ke andar ko sauce change karna padega ya kuch to ingredient farak karna padega na iski wajah se wo tumhe kar de to there is nothing wrong with trying another having another app but okay. It's your own journey aur jitna zyada tum apne jo customers hain unke sath milke karoge or you must have thought about it ki ye is tarah hai is tarah hai to aisa to nahi hai na ki tum buddhu ho ya koi you have experience you've done so many ventures before but I would suggest ki tum pitch apni jo hai wo ye jo main bata raha tha station hub ka to main nahi malum station it's called station right station. But you said it was WeWork so there is one organization are those two in the same Station Houston, मैं तुम्हारे साथ स्क्रीन शेयर कर देता हूँ so you can kind of see exactly okay. कैसे होगा ओके तो मैं स्क्रीन नजर नहीं आ रही सो स्टेशन ह्यूस्टन की इवेंट्स हैं जो कि तुम जाके अटेंड कर सकोगे और उनके अंदर हर रोज तकरीबन कोई ना कोई इवेंट होती है सो यू कैन एक्चुअली गो टू स्टेशन ह्यूस्टन एंड दे डोंट चार्ज एनीथिंग फॉर इवेंट्स समटाइम दे डू और वहां पे तुम्हें बहुत सारे मेंटर्स कस्टमर्स सो दे वर्क एज अ ब्रिज एज अ कनेक्टर स्पेस बिल्कुल इसी तरह सेकेंड वी वर्क है जो कि ये काम करती है और एक और तीसरी भी है जो कि मैं उसका भी भेज दूंगा लेकिन वो भी पाकिस्तान आया ही लेफ्ट फॉर पाकिस्तान आल्सो यस्टरडे एंड ही इज नॉट अ पाकिस्तानी ही इज एन अमेरिकन गाय उसके पास ही बहुत सारी इवेंट्स होती रहती हैं सो हिज नेम इज जॉशुआ वेब वो भी जॉश या सो लेट्स सी के तो ये तुम इनको जाके वहां पे करो और पिच करो और देखो कि वो क्या कहते हैं I will. So from your professional opinion what typically just I'm curious this basically for curiosity what typically works the developing the app first and getting the customer or getting the customer and then developing the app Depends on I'm product. Just an experience, yeah. Your experience in the past, whatever you need. Without a product, customer business model pe depend karta hai na. Tum ek karogi ji main aapko pizza bech raha hu aur main kahunga bhi khilao to sahi kaisa hai. To agar roti aapke paas minimum viable product nahi hai jo ki MVP kehlati hai to bahut mushkil ho jayega aapko kisi ko convince karna samjhana. Wo ho sakta hai aapko bhagane ke liye bol de ki nahi ye main khareed dunga tum abhi to jao yaar yahan se kisi tarah. जान छोड़ाओ मेरी सो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम आई फील कि यू हैव टू हैव एटलीस्ट एन एमवीपी जाके आप उसको दिखा सकें कि ये ऐसा है ये ऐसा है देन यू कैन ऑलवेज मॉडिफाई इट बट यू शुड डेफिनेटली हैव एन एमवीपी इफ यू डोंट हैव एन एमवीपी देन इट्स काइंड ऑफ चैलेंजिंग कि आप कैसे कैसे करोगे इसको yeah, that makes a lot of sense. Now, would you advise on limiting the amount of money that's spent starting something like this in the minimum as possible, or should I at least try to make the product as usable as possible?
तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, अपने 10%, 15%, 20% से ज़्यादा सेविंग को नहीं कभी भी ज़ाया करना चाहिए. बट सम पीपल इन्वेस्ट एवरीथिंग इन दे, इट्स लाइक प्लेइंग, इट्स लाइक अ हलाल जुआ कि आप कितने परसेंट से खेलना चाहते हैं. तो बेहतर तो यही है कि आप 5-10% अपना जो है पैसा उधर खर्च करें, और जितना आप अफोर्डेबल लॉस कितना है आपका ना, तो यू हैव टू बी एबल टू अफोर्ड, आपका अफोर्डेबल लॉस $5,000 है तो इट्स फाइन, यू एक्सपेरिमेंट हो दैट. जैसे किसी बर्गर शॉप में जाओगे नए और वहाँ पे कहोगे यार अच्छा नहीं होगा तो क्या $20 ही जाएंगे ना, तो ये तो नहीं होगा कि भाई तुम्हारे 25,000 डॉलर का बर्गर में ट्राई करने जाऊँगा. सो इट्स ऑल डिपेंडिंग ऑन, एक हो सकता है यू नो माइकल जैक्सन जिंदा होता तो कहता है चलो यार $25,000 का ट्राई करते हैं बर्गर, क्या है देखते हैं कैसा होता है. सो इट्स ऑल डिपेंडिंग ऑन योर ओन कैपेसिटी ऑफ लॉस के कितना तुम लॉस बर्दाश्त कर सकते हो. इट्स ऑल अ मेंटल स्टेट, इट्स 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 ऑल इन आर, इट्स बेसिकली आवर ओन मेंटल स्टेट कि हम क्या करते हैं क्या नहीं करते. हम उसको पैसों से जोड़ते हैं, बट ऑनेस्ट टू गॉड पैसा इज़ द लास्ट एंड लीस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम देयर. मुझे मालूम है, मेरा ख्याल है कि तुम समझते हो कि पैसा इज़ फर्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम, बट इन माई ओपिनियन पैसा इज़ द लीस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. What would you say is the are the top two most important things that Is your first of all is your mindset, and second, it could be anything, but first is your mindset कि मैं ये करना चाहता हूँ और मैं करूँगा. और दीवानगी इख्तियार करनी पड़ती है ना, अगर कोई लड़की पसंद आ गई और दीवानगी नहीं है तो वो कहोगे, तुम कहोगे यार कोई भी बात नहीं, इससे नहीं इससे करा दो, इससे नहीं इससे करा दो, इससे नहीं करा दो. सो यू आर रियली नॉट सीरियस अबाउट इट. सो व्हेन यू आर सीरियस अबाउट समथिंग यू विल गो ऑल इन एंड यू विल गो क्रेजी अबाउट इट एंड यू विल डू वट एवर इट टेक्स टू गेट डन. मोस्ट पीपल डोंट रियली स्पेंड टाइम एंड डू वट एवर इट टेक्स. मैंने अभी एक पोस्ट शेयर की है खुर्रम की, जो कि पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योरशिप के लिए काम करता है, और उसी की कॉन्फ्रेंस में ये दोसानी भाई भी आए हुए हैं और जोशुआ भी आए हुए हैं. 3 महीने पहले या 4 महीने पहले इसने अनाउंस किया कि मैं $500,000 की इवेंट करूंगा पाकिस्तान में, एंड वो इवेंट सारे लोग अपलिफ्ट कर देगी. एंड ही हैड, 1 महीने पहले या 3 हफ्ते पहले मेरी बात हुई थी, कहते हैं अभी तक 20% पैसे भी जमा नहीं हुए, कल इसकी प्रोडक्ट, कल इसकी इवेंट स्टार्ट हो जाएगी. बट ही मेड इट थ्रू एंड आई हैव सीन हिम, ही हैड एब्सोल्युटली नो रीजन टू डू इट, पैसों के लिए उसको ज़रूरत नहीं थी, बट ही वेंट ऑल इन एंड ही वर्क हार्ड. एंड आई सॉ हिम 4 o'clock, 3:30 इन द मॉर्निंग बींग अवेक, एंड आई सॉ हिम 7 o'clock इन द मॉर्निंग अगेन बींग अवेक वर्किंग फॉर हिज इवेंट. सो जैसे बच्चा पे होता है ना, तुम्हारा बच्चा है तो तुम्हारी प्रायोरिटी है. स्टार्टअप इज सेम, यू हैव टू बी क्रेजी फॉर एटलीस्ट 2 years. जब उसके पोतड़े, कोई पता नहीं कब भूख लग जाए, कोई पता नहीं कब पॉटी निकल जाए, यू नेवर नो. सो यू हैव टू बी रेडी फॉर 2 years फॉर स्टार्टअप, बट देन इट पेज ऑफ, होपफुली इट पेज ऑफ. यू डू लर्न समथिंग एटलीस्ट इफ यू डोंट मेक समथिंग. Agree, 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 agree. And this guy has experiences of events, you know. It's his passion and craziness which made it happen. एक और हमारे दोस्त हैं, उनकी स्टोरी है कि वो वॉलंटियर कर रहे थे एक हॉस्पिटल में आफ्टर हिज लीवर ट्रांसप्लांट, एंड ही हैज़ अ PhD, ही हैज़ वर्क इन एक्सेंचर, इज डन दिस डन दैट, फिनोमिनल गाय. और फिर ही स्टार्टेड डूइंग फेसबुक इंटरव्यूज, देन दैट got him a huge network. Let's see how many people he has now on his Facebook. So, oh my God, 28,000 followers हैं, 5,000 friends हैं. This all happened in last 9 months. Then he launched a program when I was in Boston before I saw you guys, Eid से पहले. And he called, he and I had a talk like this, and he launched his own new program called Pakistan Development Program. And from that, in 3 months or 4 months, he is almost on target, or he has been on every television channel in Pakistan, everywhere I see him in Pakistan, but his execution was phenomenal. So
I was thinking today that I think it requires a lot of discipline from our end to do anything, right? And you have to give up a lot of things. Qurbani deni padti hai, mehnat karni padti hai. Uske baad results are, you know, phenomenal. But you have to keep on believing. You have to believe in it, and then just keep on doing it. Eventually, it happens. Oh, I agree. I don't know if I heard it from you or others that you have to fail and fail quickly. Yeah, you don't have to fail, but you have to keep pivoting if it's a problem. Right. Well, I appreciate your advice. I will keep you updated on my progress, and inshallah, be in touch. तुमने हमारा MVP बन गया या नहीं बना अभी तक? No, that's the next step. I've got my requirements together, almost completed. I need to find some developers. If you know some good ones that are good at just doing a simple MVP application, then I'm open. I do have some developers here locally. Upwork.com. Huh? Upwork.com. Upwork.com. Yeah, I've been, but I'll give it another try. Yeah, Upwork.com, Freelancer.com, PeopleByHour.com, but you know, Upwork.com, Freelancer.com should give you. You should be having this product is not expensive. मेरे ख्याल में तो $1,000 में कोई बना के दे देगा पूरी Android based at least. It's fairly straightforward. There's not much to it. I felt simplicity was actually the key to making it successful. Easy to use, easy to understand. I think your UI would make a crucial role in the whole thing. You know, user interface. Yeah. And the speed and the simplicity because tum jin customer ko target kar rahe ho wo hain jo abhi tak laggards hain aur abhi tak unhone app nahi istemal ki hai ya app nahi banayi hai to for that matter that means ke unko aur simple cheez chahiye to bahut kam feature honi chahiye aur basic simple app honi chahiye to I don't see a reason कि वो फ्लाई क्यों नहीं करेगी बट अगेन एज आई सेड इट्स अ $1,000 इन्वेस्टमेंट इट्स नथिंग एंड $1,000-$2,000 में बन जाएगा तुम $1,000 तुमसे 500 से $1,000 में कोई बना के दे देगा तुम्हें उसके बाद तुम्हारे उसमें कीड़े मकोड़े निकलना शुरू हो जाएंगे तो अनदर $1,000-$2,000 लग जाएंगे एंड देन एंड द रेस्ट इज योर टाइम The other question I have is it really key to have a mobile application or a web-based application will work that resembles a mobile application. Mobile. Native application banana zaruri nahi hai. Ab aajkal ke zamane mein aisi languages hain ki wahi app, wahi browser app ki shakal ban jata hai. Initially, you can have a non-native app, and then it can become a native app. Native app means ke wo original uske saab se likhi jati. But I've been looking for app developers this week and they're really not that expensive. Quality पे भी depend करता है. जैसे मुझे कल मुझे Uber की copy अगर एक ने मुझे offer करी है 5,000 की एक ने 10,000 की एक ने $15,000 की. I mean think of a copy of Uber, right? So that's software cost is nothing. It's the marketing and execution and other things which matter. So if you start talking about it, so for example, if I was you and I was serious about this product, I would start getting traction and I would become the person to go to for something like this or like a product or a business line specialist, right? So ab main scheduling ke upar jo hai main kitab likh dalta मैं स्केड्यूलिंग के ऊपर वीडियोस बनाना शुरू कर देता और लेट्स सी के यूट्यूब पे स्केड्यूलिंग पे क्या पड़ा है सो आई विल शेयर यू विद यू स्केड्यूलिंग सो लेट्स इफ यू जस्ट गो ऑन स्केड्यूलिंग सो इम्पोर्टेंस ऑफ स्केड्यूलिंग Right, so this guy is speaking about it. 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 Or tum do teen keyword dhoond lo ki kya hain aur uske baad start making videos about it and then start a show about it somehow. Okay, you know the power of scheduling.
एंड पावर ऑफ यू नो क्या और क्या क्या चीज़ों का तुम डील करोगे इसमें. सो अ शो मीन्स कि तुम किसी गेस्ट को लाते हो 20-25 मिनट, उससे सीखते हो उसके बारे में, और सो यू बिकम ऑल ऑफ अ सडन उसका नेटवर्क तुम्हें मिल जाता है क्योंकि वो तुम्हारा शो शेयर करेगा, तुम्हारा इंटरव्यू शेयर करेगा, तो ही इज़ विलिंग टू. तुम उसको 20 मिनट उसकी बात सुनोगे तो तुम्हें 5 मिनट ज़रूर दे देगा तुम्हारी हेल्प करने के लिए. दैट्स हाउ यू कैन काइंड ऑफ ग्रो योर नेटवर्क, राइट. फिर जो कॉम्पिटिशन है तुम्हारा स्केचिंग एप्स, अभी तो तुम्हारे पास प्रोडक्ट ही नहीं है. सो लेट्स सी, ये एक गीगा बुक लॉन्च 27 माई टाइम स्केड्यूल वन. सो लेट्स स्टार्ट विद स्केड्यूल वन. Can you see my screen? Yeah, it's small. If you click it, it'll become big. I mean, but you're on the phone, right? I'm on. So schedule one पे हम जाते हैं, और हम schedule one पे गए और हमने देखा कि इनके 108 employees हैं. तो you can start off by picking some of their employees and इनकी marketing की बंदी से, और इसके से तुम जी मैं weekly show करता हूँ scheduling के ऊपर. Because कोई स्टोरी यू हैव टू मेक अप अ स्टोरी. से फॉर एग्जाम्पल आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, मैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में काम करता हूँ और मैं समझता हूँ कि स्केड्यूलिंग बहुत इम्पोर्टेंट है, तो मुझे स्केड्यूलिंग पसंद है और आप लीडिंग कंपनी है स्केड्यूलिंग से रिलेटेड, तो मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ अपनी ऑनलाइन ऑडियंस के लिए, द स्केड्यूलिंग शो, वट एवर यू वांट टू कॉल इट. And then interview them, and that gives you access to in-house information about a lot of things and a network in there. So you're already not camera shy, you're a good looking handsome man, start a show. So like for example, look, his show was the Daydreamer show, and go and watch his show. I might have introduced you before to him also. तो उनके videos जाके check करो कि इतना मज़ा आता है, सीखने को मिलता है, network expand होता है. फिर तुम उसी के अंदर customer से भी interview कर सकते हो. अच्छा आप कार वॉश चलाते हो, okay, let's talk to you about scheduling. आप बताएं scheduling. तो वही जो तुम customer से तुम online जाके physically बात कर रहे हो, उनको तुम show भी दोगे तो और उनको उनको speed भी मिल जाएगी यहाँ पे कि मुझे तो मुझे ऑडियंस मिल रही है, मेरे बारे में शो हो रहा है, मेरा इंटरव्यू किया जा रहा है. सो यू मेक देम फील इम्पोर्टेंट. एंड अगेन रिमेंबर इट्स ऑल अबाउट हाउ यू मेक देम फील. द बर्गर यू ईट इज अबाउट हाउ इट मेक्स यू फील, नॉट इट. क्योंकि मुंह से यहाँ से उतरने के बाद इट एब्सोल्युटली डजंट मैटर, राइट. मुंह से जबान नीचे जाने के बाद तुम्हारी मशीन बेचारी तकलीफ में आती है गोश्त खाकर. But it's exactly. All about how it makes you feel, your senses. So it could be emotional senses, it could be eye senses. So if you see on the screen, अभी Mercy Cardiology Clinic में इसकी job हुई है काशिफ की. So he उनके लिए billboard लगवा के दिया. तो can you imagine the employee कैसा feel कर रहा होगा इस वक्त अपने उस hospital के बारे में? क्या वो hospital छोड़ के भागेगा? वो पैसों के लिए से ज़्यादा वो उसको अटैचमेंट होगी ना कि ओ माय गॉड एवरीबॉडी नाउ नोज कि वो यहाँ काम करता है. तो अगर उसने नौकरी बदली भी तो वो लोग कहेंगे भाई यार तुम तो वहाँ लगे हो, तुम्हारा बिलबोर्ड देखा था मैंने. सो दीज आर ऑल इमोशनल अटैचमेंट्स आप क्रिएट कर देते हैं कि वो फिर आपसे ही चीज़ लेता है. तो अगर आप किसी का इंटरव्यू लेंगे कार वॉश वाले का, तो वो आपसे ही मजबूर हो जाएगा. अगर उसको 2 रुपये ज़्यादा में भी कोई मिल रहा होगा, नहीं भाई मैं इधर ही ठीक हूँ, इमरान से मेरी दोस्ती है, यू नो, नहीं तो रिश्तेदारी दोस्ती खराब हो जाएगी. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड सो पावरफुल टू बिल्ड रिलेशनशिप. एंड आज के जमाने में तो रिलेशनशिप बनाना इट्स सो इजी. यूज दिस टूल्स, इट्स रियली पावरफुल. ऑल वेरी गुड एडवाइस यार भाई, थैंक यू सो मच. यू आर वेलकम मिस्टर इमरान. Also, तुम्हारे पास बहुत अच्छे एडवाइस होते हैं. यू आर अ गुड मेंटर. आई थिंक यू कैन ऑल्सो डू इन योर शो और शो अबाउट मेंटरशिप. यू कैन एक्चुअली गाइड अदर पीपल जो तुमसे सवाल करते हैं कि भाई ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा. तो यू कैन एक्चुअली टेक देम लाइव एंड जस्ट टॉक टू देम. एंड बट एडवाइस तो तुम कर ही रहे होते हो,
बट यहाँ पे तुम्हारी ऑडियंस और बिल्ड हो जाती है 100-200 लोगों और उनको फायदा हो जाता है। So a very off-topic question. What software are you using to do this call right now? So this software is called eCam Live, and eCam. it's an $80 software, but you can do it simply on Facebook Live. You can do it on Be Live. इस पे तुम कर सकते हो। कार्ला समझ रही, मुस्तफा आसिफ है। कार्ला, दिस इज नॉट मुस्तफा, दिस इज इमरान। ही लुक्स सिमिलर, इज नॉट द सेम। For cousins. या देयर कजिन्स। सो आए मुस्तफा भी बैठा है। अच्छा, सॉरी। सो मुस्तफा इज काइंड ऑफ वाचिंग। यू कैन टेक हिम एंड यू टॉक अबाउट ऑप्टिकल स्केड्यूलिंग फॉर चश्मे लेने के लिए। आप स्केड्यूल करके आए हमारे पास। Yes. हाउ इम्पोर्टेंट इज दैट? इंटरव्यू इंटरव्यू बिल्ड योर रिलेशनशिप, बिकॉज देन यू कैन सेल देम अ बर्गर और अ स्केड्यूलर और अ पानी के ग्लास और वट एवर यू वॉन्ट। वंस यू हैव द नेटवर्क, वंस यू नो पीपल, इट्स जस्ट ईजियर टू डू थिंग्स, वट एवर यू वॉन्ट टू डू। एंड इन कमिंग टाइम्स यू विल ऑल नीड टू री थिंक एंड डू एवरी थिंग डिफरेंटली। Agree. Thank you for your advice. I might be making these devices, so let's see, in Urdu and English. You know, Alexa's? You're not using one. You're not using one. I can't connect to your Wi-Fi level. But Can you let's find see, I'm very excited about it. Well, I wish you the best of luck with it. Yeah. Of course, Mustafa what's is again? more handsome. What? What's instead of Alexa, what's the name gonna be? Aisha. Maybe Rehan, I don't know. We haven't called it yet. We're going to start with an AI, a personal assistant in Urdu, जो के बातें करेगी आपसे, आपके काम मदद करेगी, स्केड्यूलिंग करेगी। वी विल ऑफर APIs, सो यू कैन से रेहान ज़रा मेरा ये स्केड्यूल कर दो, तो वो आवाज़ के जरिए स्केड्यूल कर देगा। इवन इन योर ओन ऐप, You know what? If you actually created an app for Alexa, it'll be better. So, for example, nobody probably has done it, or maybe somebody's trying to do it. It's so easy. So, what you can do is you can say, Alexa, scheduler ko bolo, Imran I can't scheduler ko connect to bolo. the Wi-Fi network. You can find setup instructions in the help section of your Alexa app. इमरान वो एलेक्सा को बोलो कि भाई मेरा स्केड्यूल सेट कर दो आज इस चीज़ के लिए। तो तुम्हारा अगर स्केड्यूलर का ऐप होगा तो यू कैन, तो वो सिंपली जाएगा और उस ऐप के अंदर ही सारी सेटिंग कर देगा। आई डोंट नो एनी स्केड्यूलर ऐप राइट नाउ जो है। ओके गूगल, कैन यू स्केड्यूल अ कॉल फॉर मी आफ्टर एन आवर विद इमरान? लेट्स सी क्या कहती है। सॉरी, आई डोंट नो हाउ टू हेल्प विद दैट। आई एम सो स्टिल लर्निंग। यू कैन कॉल योर ऐप स्केड्यूल और फिर ओके गूगल और जो अलेक्सा है उसके अंदर तुम उसको एज अ ऐप इस्तेमाल कर सकते हो, और आप उसको कमांड कर सकते हो कि स्केड्यूलर को बोलो कि 2 बजे ये वाला काम कर ले, या उससे पूछ के बताओ कि अपॉइंटमेंट अवेलेबल है या नहीं है। सो दैट जस्ट लाइक मोबाइल फोन टुक ओवर फ्रॉम द वेब, मोबाइल इज नाउ मोर पॉपुलर देन द वेब इटसेल्फ। सिमिलरली लैपटॉप, यू नो, कंप्यूटर्स पे लोग कम बैठते हैं, मोबाइल पे ज़्यादा बैठते हैं। बिल्कुल इसी तरह से एलेक्सा जो है, या जो वॉइस डिवाइसेस हैं वो टेक ओवर कर जाएंगी, या एटलीस्ट बराबर आ जाएंगी मोबाइल फ़ोन के। लेकिन इसकी एक और अच्छी बात यह है कि ये, अगर आपके घर में 5 कमरे हैं तो आप 5 को 5 खरीदने पड़ेंगे आपको, क्योंकि आप हर कमरे में इसको लगाएंगे। वेर एज जो फ़ोन है वो आपका एक ही, आप एक आदमी का एक फ़ोन होता है नॉर्मली। सो मेरा ख्याल है इट विल बी अ गुड ऑप्शन। बल्कि ये भी तुम बना सकते हो, चलो हियर यू गो, इज अनदर आइडिया। तुम ये बना सकते हो कि जी मुस्तफ़ा आसिफ की दुकान है जी ऑप्टिकल, और वो स्केड्यूल करना चाहते हैं, और वहाँ पे आसिफ साहब भी होते हैं जो मोबाइल नहीं चला सकते, मोबाइल नहीं चलाना चाहते, कंप्यूटर नहीं चलाना चाहते। तो इमरान ने अलेक्सा को बोला, कैन यू स्केड्यूल एन अपॉइंटमेंट विद इजी ऑप्टिकल फॉर मी एट 1 PM। जैसे ही वो स्केड्यूल करेंगे, मुस्तफ़ा आसिफ का जो अलेक्सा है वो टूट टूट करेगा, वो बोलेगा कि आपके लिए स्केड्यूल की रिक्वेस्ट आई, वुड यू लाइक टू लिसन टू इट। तो
तो वो बोलेगा हाँ इसको सुनाओ मुझे, फिर वो बोलेगा आप इमरान अख्तर जो है 1 बजे स्केड्यूल करना चाहते हैं, आपके लिए कोई मसला तो नहीं है? आप कहेंगे नहीं है, गो अहेड। तो वो स्केड्यूल हो गया, वहाँ से कन्फर्मेशन आई, फिर उसने इमरान को बता दिया उसकी अलेक्सा पे कि ओके इट्स ओके यू आर गुड टू गो। या तुम अगर ऐप में जाके रिक्वेस्ट कर रहे हो तो वो मुस्तफ़ा आसिफ की अलेक्सा में टुड़ंग टुड़ंग होगा कि रिक्वेस्ट आई है। आप मोबाइल पे रिसीव करने के बजाय, कंफर्म करने के बजाय आप अलेक्सा भी कंफर्म कर सकते हैं। सो ये Yes. दीज आर द फ्लेवर्स विच यू हैव टू प्ले विद इन ऑर्डर टू बी मोर सक्सेसफुल देन अदर्स, एंड ऑफ कोर्स एवरीबडी विल कैच अप, बट यू नो ट्राई टू फाइंड 4 or 5 रियल कस्टमर्स जो तुम्हें रियल मनी देने को तैयार हो, एंड दैट इज वट यू मेक द MVP फॉर। यू डोंट मेक एन MVP, यू नॉट ट्राइंग टू सॉल्व, यू हैव टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। इफ यू नॉट सॉल्विंग अ प्रॉब्लम फॉर एनीवन, दैट प्रॉब्लम कुड बी एंटरटेनमेंट, दैट प्रॉब्लम कुड बी वट एवर द प्रॉब्लम इज, इट हैज टू बी अ पेन पॉइंट जो इतना इतना ज्यादा हो कि उस पेन की वजह से आप उससे पैसे चार्ज करते हैं। That's what entrepreneurship is. It's not about you're solving a problem for someone. If you're not solving a problem, it's always a problem to solve. Chahe wo entertainment ki problem ho, chahe wo waqt bore hone, boriyat ki problem ho, koi bhi ho. So you're solving their problem, right? So you're getting them more customers. Ye bhi problem hai, customer nahi aa raha. So you're solving the problem. Plus, I think you have time. You should start learning coding yourself and build it yourself. ये जो बच्चा मेरे लिए AI बना रहा है, ही टोल्ड मी कि मैं उसमें मैंने ऑनलाइन कोर्स किया, उसके बाद 1 दिन में मैंने AI बना ली और 3 घंटे में उर्दू बुलवा दी उससे। कैन यू इमेजिन हाउ क्रेजी इज दैट कि आदमी ओवर अ वीकेंड एक पूरी AI बना के रख दे। इट्स दैट्स हाउ इजी इट इज, जस्ट गो ऑन यूडेमी एंड स्टार्ट लर्निंग। आई मीन इफ यू कैन। वेल आई नीड टू गेट गोइंग, सो आई अप्रिशिएट योर टाइम। ओके एंड आई be in touch with my brother. Chalo, sabko siya, assalamu alaikum. Alaikum assalam.